मी सर्व भारतीय जनता पार्टीच्या सर्व पदाधिकाऱ्यांचा सर्व कार्यकर्त्यांचा सर्व त्यांच्या संपूर्ण नेते मंडळींचा या ठिकाणी खूप खूप धन्यवाद व्यक्त करतो की त्यांनी पहिल्यांदा जिल्ह्यामध्ये पहिल्यांदा ज कमळ्या चिन्हावर आणि नवनीतजी राणा यांना प्रत्याशी बनवून त्यांनी जे या ठिकाणी सहमती दर्शवली आहे त्या सर्वांचं या ठिकाणी आणि जर सर्व महायुतीच्या घटक पक्षांचं या ठिकाणी नवनीतजी राणा यांच्यातर्फे खूप खूप धन्यवाद व्यक्त करतो आणि तसेच या ठिकाणी सर्वांना विनंती करतो की आपण ह्या जिल्ह्यामध्ये કમળ એકદમ મોટા પ્રમાણમાં અને બહુમતાને છીલુ હી સર્વ વિનંતી કરુતો અને સર્વ કાર્યકર્તાના સાંભળ Yeah. Oh. नमस्कार मैं रविश कुमार दिल्ली हाई कोर्ट में आज अरविंद केजरीवाल को जमानत नहीं मिली लेकिन उनकी जमानत याचिका पर बहस के दौरान वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने जिस तरह से दलीलें रखी हैं आज उन्हें हार में भी जीत का नायक बना देती है उन दलीलों के बीच आप ईडी e को मिले असीमित अधिकारों और उसके जरिए किए जाने वाले अतिक्रमण को साफ साफ देख सकते हैं हम आज के वीडियो में सिंघवी की दलीलों और कोर्ट के जवाब पर विस्तार से बात करेंगे लेकिन आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा हाईकोर्ट ने ईडी को केजरीवाल की याचिका पर जवाब देने के लिए 2 अप्रैल तक का समय दे दिया है इस पर सुनवाई अब 3 अप्रैल को होगी सिंघवी चाहते थे ईडी की हिरासत से रिहाई की याचिका पर आज ही सुनवाई हो और फैसला हो ईडी को जवाब देने की जरूरत नहीं मगर अदालत ने अपना फैसला सुना दिया है आज केजरीवाल को राहत नहीं मिली इतनी तेजी से घटनाक्रम बदले जा रहे हैं कि दस साल के हिसाब को छोड़कर सब इधर उधर देखने लग जा रहे हैं जैसे तेज आंधी चल रही हो कहीं टिन के छत उड़ रहे हैं तो कहीं पेड़ उखड़ रहे हैं सिंघवी की दलीलों